सुबह की गुड मॉर्निंग, सुबह की। और सुबह के बज रहे हैं 5। दिन निकले आया, फिलहाल थोड़ा अंधेरा सा और यार थोड़ा मैं आगे चल के बनाएंगे। हमारे घर से चालू नहीं करी थी और जा रहे हैं खेत पर मिर्चा तोड़ना। तो हमारा सीज़न चल रहा है मिर्चों के खेतों पर, इस वजह से मिर्च तोड़ाई कर रहे हैं। सुहाना मौसम हो रहा सुबह सुबह का एकदम तड़के का। वही बोलो। नमस्ते दोस्तों, कैसे हो? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने घरों में सभी अच्छे होंगे। बोलो अंचल कैसे देख रही है वीडियो को? काव्या कैसी फोटो मत कर फोटो। काव्या हंसी आ रही है पीछे मुझको है। बोलो जल्दी जल्दी आजा। और से इन फलियों कह रहे हैं अटक रही है। कौन कर रहा है? और हाँ हाँ हटना। कुछ इनका कुछ नाम आती है इनका अलग बताया था ना, मोबाइल पर ध्यान नहीं दे। राजा सब्जी बना रही इसकी। हाँ? वो सब्जी बना रही ना, मैं बता तो रही, इसका नाम कुछ ऐसी है, सब्जी में ही आवे इसका नाम। हाँ बराम है उसमें जो खाना बनाने वाली राम है वे बना मैं तो दिखा मैं ऐसी सब्जी की, उनकी फलियों की सब्जी। और पता नाम ध्यान नहीं है कौन सी है। गन्ना देखिए पूरा ही गन्ना जमा है ना, गन्ना जमा तो है पूरा गन्ना जमा। और गोलू हम जब आए थे तेरे को कितनी छोटी छोटी मक्का थी, अब कलर हो गई थी मक्का में। इसको भूनते भूनते तो खा भी लिए, अब तो भूनते आने लगे। भूनते आने लगा, खा भी लिए कितने खा लिए? है ना, तो खा लिए भून के खेत का। किसके? हाँ गाड़ी भर रहे ना, सारे छोड़ लाए है तो वहीं भून के खा लिए। दाने पक्का होगा और अभी दूध से होंगे अभी। बिल्कुल, ये तो पिछाई है, आगाए आगाए बहुत पड़ी होनी चाहिए, सुलभ हो जाए टूटने लगे घंटे। दिन में अगर आना कई दिन, काफ़ी टाइम 10-12 दिन हो गए तो ट्राली भर के जा रही, टूटने तो लगी, ट्राली भर के जा रही थी। अबे कितने बार टमाटर पड़े, 1 किलो से भी ज़्यादा। अरे खराब हो गया। से जल्दी आया बेटा, भाग्या सुनते भी तो ना आए एक आवाज में। पता ना कैसी हो रही। बनाई थी ना, इनकी भी मिर्ची आ गई। मुझे भी दिखाते तई। हाँ तई गाड़ी दिखा गोले से कह रही फुल्लो वाली बना आगे जाना भी था। अच्छे भाई लोगों अपने फैमिली वालों को संग जा रहे हैं, हम 5 जन हैं। एक तो बहुत पीछे आ रही है हार से ना यार या कर दे मक्का। ऐसी करेंगे, ऊपर से काट ली हरियाई की रही। हाँ सूखेगी मक्का ये भुंडा जल्दी सूख जाएंगे ना। हाँ सूख जाएंगे, कौवे हो जाती खराब करें। 10 किलो बतेरा मिला है। अब तो मत रही मत रह सकती है, कम बहुत है और इधर ना है, इधर की तरफ उंगली ज्यादा रहा अपन इधर कमरे में अंदर की लग बाहर बाहर और खांसी हो गई क्या? हमारी काव्या को खांसी हो गई है। और आऊंगी दे
अरे तुमने कच्चे पे क्या लगाया आज का? क्या लग रहा है? कच्चे पे लाल लाल लग रहे थे मामी। लगा लिया। देखिए तूने क्या लग रहा है पता है? कहीं बैठ जाओ सोच रहा नाखून पकड़ेंगे आज देखा। आज गाना है थक गया है। हाँ अरे मेरी मोटो खल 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 खल। देख इसके पनीर बोल गए। हन्ना का पनीर बोल गए। और तो गाइस मिलेंगे इसी तरह से कंटिन्यू रोज़ मिलते रहेंगे और करते हैं ब्लॉग का एंड हाई और मिलते रहेंगे और लाइक शेयर कमेंट अधिक से ज़्यादा करते रहना और कंटिन्यू मिलते रहेंगे। बाय बाय टाटा।